फेवरेट्स गर्ल। आज हम लोग भागेंगे बोट से, जैसे कि मैंने आपको वादा किया था अगली वीडियो में हम लोग बोट से भागेंगे गाइस। बट आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है मेरी, प्लीज़ आप लोग मेरी वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करें। और आप लोगों से एक और विनती है कि आप सब्सक्राइब कर दें चैनल को और बेल आइकन ज़रूर क्लिक करें, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशंस मिल जाएंगी अगर मैं नई वीडियो डालूँगी या फिर कुछ अपलोड करूँगी अपने पेज पे, वो आपको मिल जाएगी इसकी वीडियो। गाइस देखिए बुड्ढा कुछ भी बोलता है। गाइस देखिए, अपन को डोर से भागना है तो अपन इसको काटेंगे, इसको कटिंग प्लायर से काटते हैं, तब नीचे का जो करंट है गेट में वो बंद हो जाता है। गाइस अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। गाइस हमें गैसोलीन कैन मिल गई हैं, अब आगे चलते हैं, देखते हैं और क्या क्या मिल सकता है हमें। गाइस ये वाला रूम है जो ये वाला, इसमें क्रोबार रहता है जो क्रोबार मिलने से खुलता है। गाइस ये हमें स्पार्क प्लग मिल गया है जो कि बोट में भागने के लिए मदद करता है। बट अभी इसे यहीं छोड़ देते हैं क्योंकि हमें अभी और भी चीज़ें ढूंढनी हैं, तो हम लोग ढूंढ लेते हैं सब चीज़ें। अभी तो ड्रॉर में फ़िलहाल कुछ नहीं है तो कोई बात नहीं, नीचे चलते हैं। शिट यार, गाइस इसको एक बार ज़रूर चेक कर लें, इसमें कुछ तो होता है। गाइस बुड्ढा ऊपर नाच रहा है, एक दिन आपको ज़रूर दिखाऊंगा वो कैसे नाचता है। गाइस अपन को स्पार्क प्लग मिल गई है, सॉरी स्टन गन मिल चुकी है, तो नीचे चलते हैं, बाहर चलते हैं सीढ़ियों के पास बुड्ढे को मारने। गाइस एक बार चेक कर लेंगे। गाइस बुड्ढा आ चुका है, अपनी गन ले लेते हैं। अब वैसे भी अपन को बोट से नहीं हेलीकॉप्टर से नहीं भागना है, तो एक बार फिर भी इससे ले लेते हैं गाइस, क्योंकि इधर ड्रॉप कर देते हैं। तो क्योंकि फिर ऊपर कुछ अगर मिलना हो तो मिल भी सकता है, ऊपर सेफ की वगैरह। गाइस इसमें शायद बोट हैंडल हो, नहीं है गाइस, इसमें देखते हैं क्या है। गाइस रेंच मिल चुका है, पहले अपन जाके पानी रोक देते हैं डॉगी के पास का। फ़िलहाल तो बुड्ढा मरा हुआ है। अब खोल देते हैं। गाइस बुड्ढा बड़ा अमीर है, इसके पास सब कुछ है, बोट है, हेलीकॉप्टर है, सब कुछ है, कुत्ता है, इतना बड़ा घर है, कुत्ता भी है ऐसा मकड़ी टाइप का, सड़ी हुई डायपर पहनता है। गाइस कुत्ता हट जाए बस तो अपन को अपनी गन मिलेगी, लेकिन बुड्ढा आ जाएगा तो उससे पहले अपन को छुपना पड़ेगा। गाइस अपने पास गोली होती तो अपन नीचे से यहाँ से बुड्ढे को मार सकते थे, बट जब बुड्ढा जाएगा तो अपन डॉगी के पास जो भी होगा वो ले लेंगे। अगर बुड्ढा नहीं गया तो हमें मरना पड़ेगा। गाइस बुड्ढा देख रहा है तो कोई बात नहीं, अपने पास अभी दिन है तो अपन चलते हैं मरने।
गाइस देखिए बुड्ढे की आंखें लाल हो गई हैं क्योंकि हमने उसके डॉगी को मारा और इसने हमें मार दिया। कोई बात नहीं, अपने पास सेकंड डे है, अपन चलते हैं अपने सेकंड डे के ऊपर। गाइस चलिए चलते हैं, अपन फिर से अपनी स्टन गन लेते हैं। गाइस अपना एक और चैनल है हर्ष एंटरटेनमेंट, आप उसे भी लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। गाइस अपन को बस अपने पास गन लेनी है। अपन को गोली नीचे दिख गई है, तो अपनी गन थी ये रही, तो अपन अपनी गन ले लेते हैं पहले, फिर अपन अपना गोली लेके आते हैं नीचे से। फिलहाल डॉगी जग गया है उनका, सो डोंट केयर, अपन फिर मार देंगे। अपने पास है बट चलिए कोई बात नहीं। गाइस आपको जोन सी वीडियो चाहिए वो वीडियो बता दीजिएगा, क्योंकि मैं पूरी मेहनत करूँगी कि आपको वो वीडियो पहुँचे। प्लीज़ वीडियो जो आपको वीडियो चाहिए होती है गाइस वो कमेंट कर दिया करिए। गाइस अब अपन छोटू को मारेंगे। अब अपन अपनी गन इधर ही ड्रॉप कर देते हैं गाइस, और जल्दी से जाके देख लेते हैं छोटू के पास क्या है। छोटू के पास है पैडलॉक की है गाइस छोटू के पास एक घंटी है, ये बार बार घंटी बजाते रहता है, हम भी बजा देंगे। चलिए गाइस पैडलॉक की है अपने पास, तो नीचे चलते हैं, पहले खोल देते हैं सामने से वो जो जाली है वो खोल देते हैं, और इधर है रास्ता, ये जो ग्रे गेट है इधर से नीचे जाते हैं। गाइस याद रखिएगा आप पानी में जाइए, देखिए उनका वो क्रिएचर है जो वो खा जाता है। गाइस ये देखिए, इसे जैसे ही हम खोलेंगे सामने की जाली उड़ गई। अब यहीं इसे ड्रॉप कर दीजिए। अपन को स्पार्क प्लग मिला था जो कि ऊपर है, तो अपन जल्द से जल्द चलेंगे तो उसे लेके आएंगे, और अपने को गैसोलीन कैन भी मिल गया है तो वो भी लेके आते हैं। अपने पास सिक्योरिटी की भी है, तो उससे शायद अपन को ऊपर बोट हैंडल मिल गया। गाइस जल्दी से भागना पड़ेगा नीचे, क्योंकि बुड्ढा मिल गया है हमें। तो हम ऊपर चलते हैं, फटाफट बेड के नीचे छुप जाएंगे, तो शायद अगर बुड्ढा आ गया, देखिए गाइस बुड्ढा आ रहा है, उधर से उसका हाथ दिख रहा है, वो आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है, फिर जा भी सकता है, उसका कोई भरोसा नहीं है। गाइस देखिए आ रहा है, वो चढ़ नहीं पाता ना सीढ़ी, इसीलिए बुड्ढा हो गया। अब क्या करें, उम्र हो गई है, कोई काम धंधा है नहीं, बस यहीं खड़े रहेंगे, जाने को है नहीं इनको। गाइस क्या करें, चले जा रहा है बुड्ढा, तो अपन अपनी जल्दी से स्पार्क प्लग लेके भाग जाएंगे। गाइस अभी बुड्ढा उस रूम में ही है, तो वेट करते हैं, नहीं तो अपने पास गन तो है नहीं। गाइस अपन इसके अंदर भी छुप सकते हैं, जैसे कि देखिए, और अपन इधर से देख सकते हैं बुड्ढा आया कि नहीं आया। गाइस जल्दी से भागते हैं, क्योंकि बुड्ढा सामने ही है, बुड्ढे ने देखा नहीं हमें, बुड्ढा नशे में है इसीलिए। अब मैं किचन में जाऊंगी और फिर गैसोलीन भर के पहले गाइस इधर छुप जाते हैं, क्योंकि बुड्ढा आ सकता है, क्योंकि उसने अपन को देख लिया है। गाइस कहीं मार ना दे। गाइस जा रहा है बुड्ढा, अब अपन नीचे चलेंगे स्पार्क प्लग लगाने, फिर ऊपर चलेंगे गैसोलीन कैन लगाने।
और हमें बोट की मिली है तो हम लोग बोट की ड्रॉप कर देंगे। अगर हमें बोट की मिली होगी तो याद नहीं है मुझे गाइस। तो चलें लेने अपना गैसोलीन कैन। हमें स्पार्क प्लग लग गया है, अब बस हमें बोट की चाहिए और बोट हैंडल चाहिए। अपने पास गैसोलीन कैन है। गाइस पहले सिक्योरिटी की ले लेते हैं। सिक्योरिटी की से हम लोग ऊपर का डोर खोलेंगे तो शायद गाइस भागना पड़ेगा। नीचे बुढ़ा नाच रहा था और हमने उसे देख लिया है तो आ रहा है हम लोगों के पीछे। गाइस फिर से ऊपर चलते हैं यहाँ से। ये शॉर्टकट है ऊपर जाने का। तो गाइस प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कर दीजिए मेरा चैनल। ये मेरी रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से जो मेरी ये वीडियो देख रही हूँ। गाइस हमें क्रोबार मिल गया है। एक बार अपन चेक कर लेते हैं कि इधर ड्रॉर्स में कुछ है क्या। वेपन की हो सकती है। गाइस हमें बोट की भी मिल चुकी है। सो अपन लोग इधर ही ड्रॉप कर देते हैं और ऊपर जाके हमें बोट हैंडल भी मिल गया है। अब अपन भाग सकते हैं। तो अब अपन को जल्दी से क्रोबार ले लेते हैं। आपको एक बार दिखा देती हूँ। ये क्रोबार है और ये खुल गाइस बुढ़ा है। देखिए हम उसके पीछे से भागेंगे। इधर ये है ये क्रोबार बॉक्स जो डक टाइप है, इसे नहीं हम कर देते हैं ड्रॉप। अब हम बोट हैंडल लेके चलेंगे पहले, क्योंकि गाइस बुढ़ा नाच रहा है। आपको भी दिखाऊंगी बट अभी तो फिलहाल अपन को भागना है। ये हमारा मिशन है तो जल्दी जल्दी भागते हैं। गाइस बुढ़ा आ रहा होगा इसीलिए जल्दी जल्दी भागते हैं। गाइस हमें सब कुछ मिल चुका है। अब हम भाग सकते हैं। बस हमें गैसोलीन लगाना है और बोट की। बस पहले मैं गैसोलीन लेके आऊँगी और फिर बोट की, तो इससे हम लोग भाग सकते हैं। गाइस आप लोगों को याद है गैसोलीन कैन किधर था? यस हमें मिल गया है गैसोलीन कैन। अब जल्दी जल्दी हमें भागना है गाइस। गाइस हमें मार दिया, कोई बात नहीं। हमारे पास अभी है और दिन। हम लोग को बस अब गैसोलीन भरना है और बोट की लेके भाग जाना है। गाइस ये गेम नेट का नहीं है तो नेट बंद कर दें गेम खेलने से पहले। मेरा नेट खुला हुआ था इसलिए वो ऐड आया। सो सॉरी फॉर दैट ऐड। बट अपन को पहले गैसोलीन उठाना है और भागना है। तो फटाफट गैसोलीन भरते हैं बोट में और भाग जाते हैं बोट से। और यही तो है गाइस। ऐसा पहली बार हुआ है कि मुझे इतना टाइम लगा है भागने में, बट सॉरी फॉर दैट। कि मुझे इतना टाइम लगा है भागने में। गाइस देखिए हम अगर इसमें ड्रॉप कर देंगे तो हमें वो वापस मिल जाएगा। वो चीज़ वापस आ जाती है। गाइस बस अब हमें चाहिए बोट की और वो आपने देखी है कहाँ है बोट की। हमने ऊपर अपने सिक्योरिटी रूम के उधर बोट की ड्रॉप करी थी। तो फटाफट बोट ले लेते हैं। गेट खोल के एक बार पहले चेक कर लेते हैं। फिर से मर गई गाइस। आज थोड़ा मूड सही नहीं है
इसीलिए बार बार हार रही हूँ। सो सॉरी फॉर डैट। गाइस अब तो अपन को भागना है, क्योंकि अब तो अपने पास सेकेंड लास्ट डे है ये, तो अब तो हमें भागना ही भागना है। तो अब हमें उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी। वैसे मेहनत कुछ नहीं करनी है, बस अपन को की चाहिए और कुछ नहीं। गाइस एक बार फिर चेक कर लेते हैं, बुढ़ा तो नहीं है, और बुढ़ा नहीं है। इसी के साथ हमें बोट की मिल चुकी है और हम भाग जाएंगे अब। गाइस थोड़ा सा डर है, क्योंकि बुढ़ा नीचे भी हो सकता है, तो उसका डर है। बस अब हम भाग गए हैं, हमें बस बोट की भाग गए। गाइस देखिए, बाय बाय बुढ़े। गाइस देखिए उनका क्रिएचर दिख रहा है।